दिवाली पर सबसे ज्यादा फोड़े जाने वाले यह पटाखे आखिर फैक्ट्री में कैसे तैयार होते हैं, चलिए देखते हैं। तो इन्हें बनाने की शुरुआत होती है लाल रंग के पेपर को एक मशीन में लगाने से, और ये मशीन पेपर को रोल करके गोंद लगाती जाती है, जिससे पेपर के रोल बनकर तैयार हो जाते हैं। और फिर इन्हें धूप में सूखने के लिए डाल देते हैं और सूख जाने पर ले जाकर एक वाइब्रेटिंग मशीन में डाल देते हैं, और यह मशीन इन्हें सीधा करके बंडल का शेप देती जाती है, जिन पर एक रबर लगाकर बंडल को अलग कर देते हैं। इसके बाद बंडल पर एक साइड से तैयार गीली मिट्टी को लगाया जाता है और दूसरी साइड से बारूद को भरा जाता है, और फिर बत्ती लगा दी जाती है, और इस तरह बनकर तैयार होते हैं यह पटाखे।